हेलो एवरीवन, दिस इज़ प्रभा सिंह। स्प्लेंडेड इंग्लिश क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वोकैबुलरी रिलेटेड टू रेन। सबने बारिश देखी है, हम सभी बारिश के बारे में जानते हैं। तो इसमें जो वोकैबुलरी होगी वो बारिश से रिलेटेड होगी कि जब मूसलाधारी बारिश हो रही है तो आप उसको क्या बोलोगे, है ना। जब बारिश धीरे हो रही है तो उसको आप क्या बोलोगे। सो वी विल लर्न इंग्लिश वर्ड्स रिलेटेड टू रेन। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आवर फर्स्ट वर्ड इज हियर। बारिश जब रुक रुक कर होती है तो उसको क्या बोला जाता है, ऑफ एंड ऑन। ऑफ एंड ऑन, इट्स बीन रेनिंग ऑफ एंड ऑन। ओके, ऑफ एंड ऑन का मतलब होता है कि धीरे धीरे बारिश हो रही है। दूसरा वर्ड है हमारा, जब बूंदाबांदी होती है, बूंदाबांदी, तो उसको क्या बोलोगे आप, ड्रीजल। इट्स ड्रीजल, इट्स बीन ड्रीजल, यानी कि बूंदाबांदी हो रही है। जब बौछार होती है, बौछार जिसको हम बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, शावर। शावर, ओके। उसके अलावा कई बार ऐसा होता है हल्की हल्की बौछार सी आती रहती है, वैसे बौछार नहीं होती है, हल्की हल्की बौछार होती है, उसको हम बोलते हैं मीजल। मीजल, ओके, MIZZLE, मीजल। और कई बार ऐसा होता है कि मूसलाधार बारिश होती है। मूसलाधार बारिश के लिए दो वर्ड्स हैं, रेन कैट एंड डॉग्स, ओके, और दूसरा आप बोल सकते हो टोरेंशियल। इट्स बीन टोरेंशियल रेन सिंस मॉर्निंग, यानी कि सुबह से ही मूसलाधार बारिश हो रही है। इट्स बीन रेनिंग सिंस मॉर्निंग, इट्स बीन टोरेंशियल रेनिंग सिंस मॉर्निंग, ठीक है। बिजली को इंग्लिश में क्या बोला जाता है, लाइटनिंग। लाइटनिंग, ठीक है। और बिजली जब कड़कती है उसको हम क्या बोलते हैं, थंडर। थंडर, बिजली कड़कने को क्या बोला जाता है, थंडर बोला जाता है। और जो बिजली चमकती है, जब बिजली होती है तो लाइटनिंग बोलते हैं उसको, लाइटनिंग, ओके। अगला वर्ड है हमारा जब बारिश धीरे हो जाती है उसको आप क्या बोलोगे, ईज ऑफ। ईज ऑफ। जब बारिश लगातार हो रही है तो इसको क्या बोलोगे, इट्स बीन कंटिन्यूसली। इट्स बीन रेनिंग कंटिन्यूसली। कंटिन्यूसली इट्स मीन वी कैन से कंटिन्यूसली व्हेन समथिंग इज हैपनिंग। लगातार जो चीज़ होती है उसको हम कंटिन्यूसली बोलते हैं, ठीक है। और अगर मूसलाधार बारिश होगी उसके लिए हम क्या बोलेंगे, टोरेंशियल बोल सकते हो। एंड देयर इज अ फ्रेजल वर्ड ऑल्सो, idioms you can say. It's been raining cat and dogs. It's been continuously when something is happening and very you can say very fast, है ना। जब बहुत तेज बारिश होती है उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। I hope you understand. Minimum 5 or 6 words I have told you. Thank you so much for watching my video. Like, share and please subscribe to my channel.